السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، ہم اس کی پاکی بیان کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عزوجل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل عیال پر اور ان کے صحابہ پر. آمین سلم آمین. جو بھی حق میں آج آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں وہ اللہ کی طرف سے، اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے. انشاءاللہ آج ہم جز 12 کریں گے. سورہ ہود چل رہا تھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور نہیں کوئی جاندار زمین میں مگر اللہ کے ذمے ہے اس کا رزق، اور وہ جانتا ہے اس کا ٹھکانہ اور سپرد کرنے کی جگہ، سب کے سب ایک کتاب میں ہے کھلی. یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کتنے کو اللہ تعالیٰ کے ذمے ہر جاندار جو زمین میں، چاہے انسان ہو، جانور ہو، یا پھر رینگتا ہوا کیڑا مکوڑا، جو بھی، اس ہر چیز کا رزق اللہ نے لے لیا ہے، اور ہر چیز کا رزق اللہ تعالیٰ کو پتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ اس کا ٹھکانہ وہ کہاں رہتا ہے، اور اس کی سپرد کرنے کی جگہ وہ کہاں مرے گا، اس کی قبر کہاں ہوگی. اور یہ سب کے سب کہاں پر لکھے ہوئے ہیں؟ یہ کھلی کتاب سے مراد لوہے محفوظ ہے. لوہے محفوظ میں ساری کی ساری باتیں لکھی ہے. تو ان سب سے ہمیں یہ پتہ، اس سے یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے تو ہمارا رزق لکھ دیا، لیکن عموماً لوگوں کا یہ ہوتا ہے رزق کے لیے لوگ اتنی کوشش کرتے ہیں، اس کو زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آخرت کو اللہ کے بھروسے چھوڑ دیا ہے. تو ہمیں یہ ہے، لیکن اصلیت تو یہ ہے کہ ہمیں ہمارا رزق تو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، لکھ دیا ہے، ہمیں آخرت کمانے کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا ہے. اور اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو 6 دنوں میں، اور تھا عرش اس کا پانی پر. اب یہ کس طرح کی کیفیت تھی، کس طرح ہے، ہمیں اس کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے. یہ متشابہات آیت ہے، ہمیں اسے جیسا دیا گیا ہے بس اس کو ویسے ہی پڑھنے ہیں. اور یہ سب بنانے کا دیکھیں پیچھے بھی اللہ تعالیٰ کا ایک مقصد ہے. اللہ تعالیٰ اس کا آگے مقصد ہے، تاکہ ہم آزمائے تم کو کون سا تم میں سے زیادہ اچھا ہے عمل میں. اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھنا چاہ رہے کہ ہم کون سا زیادہ اچھا عمل کرتے ہیں. اور احسن العمل وہ عمل کو کہتے ہیں جو خوبصورتی سے کیا جائے، اور جتنا کرنا ہے اس سے زیادہ کرنا. دیکھیں جیسے کہ فرض کے علاوہ نوافل عبادت، نیک عمل، اخلاص، اور نیک عمل کو اخلاص کے ساتھ کرنا، قرآن سنت سے ثابت ہو اور صحیح وقت پر کرے، نیکیوں میں پہل کرنا، ایکسٹرا، یہ ساری سنگیں آئیں گے احسن عمل میں، ساری چیزیں آئیں گے. اور البتہ اگر ہم تم دیکھتے ہو البتہ تم کہتے ہو بے شک تم اٹھائے جانے والے ہو موت کے بعد، البتہ وہ ضرور کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، نہیں ہے یہ مگر کھلا جادو. کیونکہ کفار مکہ اس چیز کا مذاق اڑاتے، ان کو مر کے جی اٹھنے پر یقین نہیں، کہتے کہ مذاق ہوتا ہے، وہ کہتے ارے ارے ایسا کوئی نہیں ہے، یہ کہتے کہ جادو ہے. قیامت کو تو وہ مانتے ہی نہیں تھے، مر کے جی اٹھنے کو مانتے نہیں تھے، کہتے ہی. اور البتہ تم ہم ٹال دے ان سے عذاب کو ایک مدت تک گنی چنی، البتہ ضرور کہیں گے کس چیز نے روکا ہے اس کو. جب دیکھیے اللہ تعالیٰ کا ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے، جب ان کے پاس کوئی عذاب، کیونکہ ان کی اتنی سرکشی ہے، اتنی ان کی عہدوں کو پار کرنے کے بعد بھی اللہ کا ان کا عذاب نہیں آتا، کہتے ارے بھائی کیا پرابلم ہے، کیا بات ہے بھائی، ہمارے پر عذاب کیوں نہیں آ رہا. کہتے یہ بھی اسی طرح سے ایک مذاقی کے انداز میں کہتے، جس دن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ارا خبردار، جس دن
वो आ जाएगा, इनके पास नहीं है फेरा जाने वाला। और जिस फेरा जाने वाला था, जब वक्त के अजाब की घड़ी, चाहे मौत की शक्ल में या कोई अजाब की शक्ल किसी, तो ये वो फेरा नहीं जाएगा, वो पलट कर नहीं जाएगा उनसे, और घेर लेगा उनको जो थे वो साथ उसके, मजाक उड़ाते, वो जिस चीज का मजाक उड़ाते, जी उठने का मजाक उड़ाते, कयामत का मजाक उड़ाते, तो वो उनको घेर लेगा। और अलबत्ता अगर चखा है हम इंसान को अपनी तरफ से रहमत, फिर हम छीन ले उसको, उससे बेशक वो अलबत्ता मायूस होने वाला है, शदीद नाशुकरा है। यहाँ पर अल्लाह ताला इंसान की एक कैफियत बता रहे हैं कि इंसान किस तरह अपनी नेमतों पर चले, नेमतों के छिन जाने पर मायूस और नाशुकरा हो जाता है, और मायूस और नाशुकरा हो जाता है। और अलबत्ता अगर हम चखा है उसको नेमत के बाद तकलीफ से, नेमत के बाद तकलीफ के पहुंची उसको, अलबत्ता जरूर कहेगा दूर हो गई तकलीफें मुझसे, बेशक वो अलबत्ता बहुत खुश होने वाला है, बहुत फख्र करने वाला है। अगर अलबत्ता देखिए, अलबत्ता जब अल्लाह ताला उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं, उस पर फिर नेमत आने लगती है, तो वो कहने लगता है अरे नहीं ये तो किसी और, वो अपने आप पर फख्र करने लगता है और बहुत खुश, और कहते नहीं नहीं मैं तो ये डिजर्व करता था, ये जो मिला है मेरे अपने उसके हिसाब से मिला है, फलाना ऐसा करने की वजह से मिला है, अपने उस पर फख्र करता। सिवाय किन लोगों, लोग कौन लोग ऐसा नहीं करते, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने सब्र किया और उन्होंने अमल किए अच्छे। अल्लाह ताला बताते हैं जो अमल सब्र करते हैं, और अल्लाह ताला जब उन्हें तकलीफ देता है तो उस पर सब्र करते हैं, और वो लोग अच्छे अमल करते हैं। अच्छे अमल की मुराद देखिए हर वो अमल होंगे जो कुरान और सुन्नत से साबित हो और इखलास के साथ किए गए हो और सही टाइम पे किए गए हो। कुरान और सुन्नत के साबित अगर अमल नहीं होगा तो वो क्या हो गया, वो बिद्दत हो जाएगी। और अगर इखलास से नहीं करेंगे तो नीयत की खराबी, फिर उसका कोई फायदा नहीं है। फिर अगर वो सही टाइम पे नहीं किया, जैसा कि हम जानते हैं कि फिरौन भी ईमान लाया था अजाब देकर जो गर्क होने वाला था, लेकिन उस वक्त का उसका ईमान लाना कोई काम नहीं आया। तो हमें सही वक्त पर भी नहीं नेक अमल करने चाहिए। यही वो लोग हैं, उन्होंने उनके लिए बख्शिश है और अजर है बहुत बड़ा। तो शायद कि तुम छोड़ने वाले हो बाज ऐसा माजबा जो वही किए गए हैं आपकी तरफ, और तंग होने वाला है साथ उसके सीना तेरा के वो कहेंगे क्यों नहीं नाजिल किया गया। तो देखिए जब यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि आप असलम को कहा जा रहा है कि आपको हुक्म दिया जा रहा है कि वो वही में से कोई भी बात ना छुपाए, जो भी बात अल्लाह ताला ने उनको बताई है वही के थ्रू मिली हो पूरा का पूरा बयान कर दे। और उनका सीना तंग हो जाने से मिला ये है कि जब कफारे मक्का की एतजारात या क्रिटिसिज्म से क्या होता है, आपके असलम को तकलीफ होने से सीना तंग हो जाता है कि आप उससे तंग, अगर आपका सीना तंग हो जाए क्या वो किस चीजों से कहते, जैसा कि वो कहते क्यों नहीं आया उसके लाया गया उस पर, इस पर कोई खजाना या आया उसके पास कोई फरिश्ता। वो कहते हैं कि अगर वाकई में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी, क्या बल्कि वो कहते हैं कि वाकई में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो है कोई नबी है, अल्लाह के भेजे हुए रसूल है, तो उनके साथ कोई खजाना क्यों नहीं है, उनके साथ कोई फरिश्ता नहीं क्यों नहीं है। तो बेशक अल्लाह ताला कह रहे हैं बेशक आप खबरदार करने वाले, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप उनको बता दीजिए कि सिर्फ आप खबरदार करने, और अल्लाह हर चीज पर कारसाज है, अल्लाह ताला हर चीज पर कारसाज है। या वो कहते हैं उसने घड़ लिया, उसको कह दीजिए बस ले आओ 10 सूरतें इसकी माने घड़ी हुई, क्योंकि कुफारे मक्का कहते हैं कि ये जो कुरान है वो रसूल सल्लम का घड़ा हुआ है। तो अल्लाह ताला खुद ही चैलेंज देके कह रहे हैं, अगर तुमको लगता है कि ये जो कुरान जो वही रसूल कह रहे हैं ये अल्लाह की ये घड़ी हुई है, ये रसूल सल्लम की घड़ी हुई है, तो तुम भी ऐसी कोई सूरतें लेके आओ, ऐसी 10 सूरतें लेकर आओ करके वो। और आगे कह रहे, और ये खुला ओपन चैलेंज था कुपारे मक्का को, था आज तक भी यही है कि आज तक कोई इस जैसी कोई सूरते नहीं ला सका। और पुकारो जिनको इससे साथ रखते हो तुम कि अल्लाह के सिवाय अगर हो तुम सच्चे, यहाँ बता दे अगर तुम वाकई में सच्चे हो, तुम्हारी बात सच्ची है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात ये कुरान को घड़ा हुआ है, तो तुम भी ऐसी 10 सूरते लेके आओ। लेकिन ना वो ला सके ना आज तक कोई ऐसा किया, और इंशाल्लाह कयामत तक भी ऐसा नहीं होगा क्योंकि अल्लाह ताला ने इसकी जिम्मा लिया है। फिर अगर नहीं वो जवाब दे सके तुमको तो जान लो कि बेशक नाजिल किया गया अल्लाह के इल्म के साथ, और ये कि नहीं कोई इलाह मगर वही, तो क्या तुम सरे तस्लीम करते हो। जो कोई इरादा रखता दुनिया की जिंदगी का और उसकी जीनत का, हम पूरा पूरा देंगे उसको,
उसकी तरफ, उनकी आमाल को। देखिए दुनिया में देखिए कई ऐसे लोग हैं कि मतलब जो नेकियां करते हैं लेकिन अल्लाह के लिए, आखिरत के लिए, बल्कि जैसे कई नॉन मुस्लिम्स है चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन चलाते हैं, ऐसा करते हैं, तो वो लोग भी कई नेकी करते हैं लेकिन वो सिर्फ उनका अमल किस लिए, सिर्फ और सिर्फ दुनिया के लिए। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं हम पूरा पूरा करके देंगे उनको उनके अमल कहाँ पर, दुनिया उसमें, दुनिया में, और वो हूँ और हूँ और वो उसमें नहीं, और वो नहीं कमी की जाएगी। यही वो लोग हैं, नहीं उनके लिए आखिरत में सिवाय आग के। मतलब ये है कि उनके दुनिया में, क्योंकि उन्होंने जो भी नेक अमल किए दुनिया के लिए किए थे, तो उनको दुनिया में उनके नेक अमल का बदला मिल जाएगा, उनको आखिरत में सिवाय अल्लाह के अजाब से और कुछ नहीं होगा, और जाया हो जाएंगे जो उन्होंने किया उसमें, और बातिल है जो कुछ वो अमल करते थे। तो मतलब आखिरत में उनको कोई हिस्सा नहीं है, वो सारे जाया हो जाएंगे और सारे वो बातिल है। क्या भला वो शख्स जो है ऊपर एक वाजे दलील के, क्या वाजे दलील, क्या भला वो शख्स, इससे मुराद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्या भला वो शख्स जो है वाजे दलील के, वो एक, क्योंकि एक दलील आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, देखिए एक दलील के साथ है वो, और पीछे आता है उसके एक गवाह, पीछे आता है एक गवाह से मुराद के जिब्रील अमीन है, और उससे पहले किताब में मूसा की रहनुमा है और रहमत है। यही वो लोग है ईमान ईमान रखते हैं इस पर, और जो कोई कुफ्र करे भी इसका गिरोहों में से, तो आग उसकी वादागाह है। तुम पस ना हो शक में उसकी तरफ से, बेशक वो हक है तुम्हारे रब की तरफ से, लेकिन अक्सर लोग नहीं ईमान रखते। यहाँ पर बता जा रहा है कि आप सब जो भी बात कह रहे हैं वो बिल्कुल हक पर है, वाज़े दलील पर है। तो और जो, और लेकिन यहाँ पर ये भी बताया जा रहा है कि आज देखिए दुनिया में हम अक्सरियत की कहते हैं कि नहीं, मेजोरिटी लोग ये कह रहे, मेजोरिटी लोग, यहाँ पर ये बता रहा है कि अक्सर लोग क्या है, ईमान नहीं रखते। उस जमाने में भी देखिए, तो अगर हम कुफारे मक, अगर हम उस जमाने आप के जमाने में भी देखते थे कि कितने थोड़े लोग ईमान लाए थे, अक्सर ईमान नहीं लाते। आज भी देखते हैं दुनिया का पॉपुलेशन कितना है, उसमें से मुसलमानों का पॉपुलेशन कितना है, वो ये। और आगे देखिए, और कौन बड़ा जालिम उससे जो घड़ ले अल्लाह के ऊपर झूठ। अल्लाह पर झूठ घड़ना क्या है, कोई बात तो ये कह देना कि अल्लाह ने ऐसा किया है, अल्लाह ने ऐसा कहा है, कहकर कहना ये अल्लाह पर झूठ है। अल्लाह ताला का कुरान में अल्लाह ताला ने कहा, कहकर जो बात कुरान में नहीं है उसे अल्लाह ताला की कहकर ये झूठ है। यही लोग पेश किए जाएंगे अपने रब पर और कहेंगे गवाह। और देखिए ये सारे के, क्योंकि सबको, सभी के सबको अल्लाह के पास पेश होना है, तो ये लोग जो भी है, जो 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 अल्लाह के नाम पर झूठ तोड़ के पेश होते, वो भी उनके अल्लाह के सामने पेश किए जाएंगे और कहेंगे गवाह। गवाह देखिए यहाँ पर, देखिए गवाह ये होंगे कि सबसे पहले तो देखिए किरामन कातिबीन, जो दो फरिश्ते हमारे हमारे सारे अमाल निकले, ये भी गवाह है। फरिश्ते गवाह होंगे, पैगंबर गवाह, क्योंकि हर उम्मत के लिए उनका पैगंबर गवाह होगा, और अहले ईमान गवाही होंगे, गवाही देंगे, और हमारे खुद आजा, हमारे बॉडी पार्ट हमारे खिलाफ गवाही देंगे। अल्लाह हमें महफूज रखे उस दिन से, अल्लाह ताला ऐसा कहना हो कि ये हमारे अगेंस्ट में हमारे लिए गवाही देने वाले बन जाए। और कहेंगे गवाह ये है वो लोग जिन्होंने झूठ बोला अपने रब पर, खबरदार लानत है अल्लाह की जालिमों पर। यहाँ पर देखिए जालिम समझ, यहाँ पर उन लोगों ने क्योंकि झूठ बोला, तो उनके झूठ की वजह से अल्लाह के नाम पर, तो जो झूठ अल्लाह के नाम लेकर जो झूठ बोला उन पर अल्लाह की लानत है। और जालिमों पर जालिम, देखिए जुल्म, देखिए जुल्म है किसी के हक में कमी करना। एक तो वो अल्लाह इबादत का हकदार कौन है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है, तो वो क्या करते थे अल्लाह के हक में, जिसका इबादत करना सिर्फ अल्लाह का हक है, तो उसमें कमी करते, जुल्म करते, और वो अपने आप अपने नफ्सों पर भी, जो भी ये जो उन्होंने सब किया है उसे, वो किस पर जुल्म कर रहे हैं, तो वो अपने आप अपने नफ्सों पर भी जुल्म कर रहे थे। वो लोग जो रोकते हैं अल्लाह के रास्ते से, अल्लाह के रास्ते से रोकना, जैसा दीन, उस जमाने में हम देखेंगे दीन इस्लाम को फॉलो करने से किस तरह से मुसलमानों को रोका जाता, आज भी हमें देखते हैं कैसे लोग एक दूसरे को रोकते, ये तो बड़ी बड़ी चीजें हैं, लेकिन हम देखते हैं आम माशरे की बात करें तो आज हम तुम भी कैसे लोगों का बुरखे का मजाक उड़ाकर, ऊंचे पजामा का मजाक उड़ाकर, पर्दे का मजाक उड़ाकर कितनी चीजों से लोगों को रोकते हैं, ये और वही तहुन और तलाश करते हैं टेढ़ापन, और वो सात आखिरत के इनकारी है। वो ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि वो इनकी आखिरत के इनकारी, वो टेढ़ापन, इसको क्या कहते हैं, हर चीज में ऐसा क्यों है, ऐसा नहीं, ऐसा होना चाहिए, कह कहते हैं, तो वो क्योंकि वो इनके ये सारे अमाल इसलिए है क्योंकि वो आखिरत के इनकारी है। यही लोग ना थे कि आजिज करे जमीन में, और ना है उनके लिए सिवाय अल्लाह के कोई मददगार, मददगार
देखिए, अल्लाह के सिवाय दुनिया उनके लिए कोई और मददगार है ही नहीं। दुगना किया जाएगा उनके लिए अजाब, ना थे वो इस्तेआत रखते सुनने की और ना थे वो देखने की। वो क्योंकि हक उनके सामने आता, हक की बात उनके सामने बोली जाती, तो वो ना सुन सकते, इस्तेआत रखते थे सुनने की, मतलब वो हक की बात को सुन नहीं देते नहीं थे। तो उनके लिए क्या होगा, उनके लिए अजाब दुगना किया जाएगा। यही वो लोग है जिन्होंने खसारे में डाला अपनी जानों को और गुम हो गए उनसे जो थे वो। वो घड़ा करते थे जो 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 झूठी बातें जो कर जो वो बातें घड़ा करते थे, क्योंकि वो हक पे तो थी नहीं। तो उस दिन क्या हो गया, कयामत के दिन वो सारी बातें वो सारी चीजें उनसे गुम हो जाएंगी। नहीं कोई शक, बेशक वो आखिरत में सबसे ज्यादा खसारा पाने वाले होंगे। देखिए, जो लोग आखिरत का इनकार करते हैं और अल्लाह की ना पर झूठ बोलते हैं, ये करते हैं, तो वो क्या होंगे, आखिरत में सबसे ज्यादा खसारा नुकसान पाने वाले होंगे। बेशक वो लोग जो ईमान लाए, और उसकी ऑपोजिट में देखिए, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए अच्छे और आजिजी की अपने रब की, सिर्फ ईमान लाना काफी नहीं है। जब भी कुरान में ईमान की बात होती है, ईमान के साथ साथ अमल साले की बात होती है, तो हमें सिर्फ हमारा सिर्फ ईमान ला लेना, ये कहना है कि बस हम ये मुसलमान हैं, हम कलिमा गुण है, काफी नहीं है, उसके साथ हमें नेक अमल भी करने होंगे। और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए थे और आजिजी की, हम्बल अल्लाह ताला के सामने झुक गए अपने रब की तरफ, यही लोग है जन्नत वाले, और उसमें वो हमेशा रहने वाले। अल्लाह हमें और हमारे मुतालिकीन को इसमें कर दे कि यही लोग जन्नत वाले हैं, जो हर क्या फार जन्नत वाले होंगे, जो नेक अमल कर जो अल्लाह पर ईमान लाएंगे और अमल साले करेंगे। मिसाल दो ग्रोह, दो ग्रोह से मुराद यहाँ पर है मोमिन और काफिर। मोमिन, देखिए, दो ग्रोह मोमिन और काफिर की बात हो रही है यहाँ पे। दो ग्रोह की बानिन अंधे और बहरे की है, देखने वाले और सुनने वाले की। देखिए, अंधा और देखने वाला बराबर नहीं हो सकते, बहरा और ना सुनने और सुनने बहरे और सुनने वाले बराबर। तो उसी तरह मोमिन और काफिर भी है, क्योंकि मोमिन काफिर के पास हक की बात आती है लेकिन वो हक देख नहीं सकते, हक सुनाई देता है लेकिन वो सुनते, हक उनके सामने बोला जाता है लेकिन वो सुनते नहीं है। क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं, मिसाल है, क्या भला नहीं तुम नसीहत हासिल पकड़, अल्लाह ताला मिसाल देकर के, क्या ये क्या अंधा और नहीं देखने अंधा और देखने वाला बराबर हो सकते हैं, या बहरा और सुनने वाला नहीं हो सकते। तो उसी तरह से मोमिन और काफिर भी बराबर नहीं हो सकते। अब यहाँ पे देखिए, नूह अलैहि सलाम का वाकया यहाँ पर आ रहा है, मैं आपको स्लाइड दिखाती हूँ। देखिए, नूह अलैहि सलाम जैसा ये होता है कि ये पहले रसूल है। नूह अलैहि सलाम सेंट्रल इराक में भेजे गए थे। नूह अलैहि सलाम को आदम ए सानी कहा जाता है, यानी सेकेंड आदम, क्योंकि नूह अलैहि सलाम के बाद नूह अलैहि सलाम के जब तूफान आया तो सारे के सारे लोग जो नो थे लोग मर गए थे, सिवाय वो लोग के जो कश्ती में सवार थे, तो उन्हीं से नस्ल आगे बढ़ी, इसीलिए आदम ए सानी कहा जाता है। और नूह अलैहि सलाम की कौम पहली ये थे जिन्होंने शिर्क किया, और ये पहले रसूल है जिन्हें शरीयत दी गई थी। और नूह अलैहि सलाम ने 950 साल तबलीग की। इनके मौजजा क्या था, ये अल्लाह ताला ने इनको कश्ती बनाने का हुक्म दिया जिसमें ईमान वाले और कई जानवर जोड़े जोड़ों में सवार हुए। और अजाब इनकी कौम पर अजाब क्या, तूफानी बारिश हुई और आसमान क्या ये आसमान से और जमीन से दोनों से पानी उगला। ये देखिए, ये जो ये सेंट्रल इराक का एरिया जो है ना, ये नूह अलैहि सलाम का एरिया है। यहाँ पर पूरा जो फ्लड आया था ना, ये सारा पूरा फ्लड जो ने यहाँ पर पूरा फ्लड आया था, और आर्कियोलॉजिस्ट ने ढूंढ कर निकाली है, नूह अलैहि सलाम की कश्ती मिली है। ये देखिए, ये है नूह अलैहि सलाम की कश्ती, अल्लाह आलम। चलिए, अब हम आयतें देखते हैं। और अलबत्ता तहकीक भेजा हमने नूह अलैहि सलाम को उनकी कौम की तरफ, बेशक मैं तुम्हारे लिए डराने वाला हूँ खुल्लम खुल्ला, कि ना तुम इबादत करो मगर अल्लाह की। सारे के सारे पैगंबर सिर्फ एक ही पैगाम लेकर आए हैं, तौहीद के पैगाम लेकर आए, तो अल्लाह तैयार करे कि तुम अल्लाह शिर्क ना करें, क्योंकि शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। इन और शिर्क को सबसे बड़ा जुल्म, इन शिर्क अला जुल्म अजीम, सबसे बड़ा जुल्म भी है। बेशक मैं डरता हूँ तुम पर अजाब से दर्दनाक दिन के। वो मतलब नूह अलैहि सलाम भी, देखिए नूह अलैहि सलाम भी उनको आखिरत के यानी कयामत के दिन से डराते, उनको शिर्क से रोकते, तो कहा
तो कहा सरदारों में से उन लोगों ने जिन्होंने कुफ्र किया था उसकी कौम में से, नहीं हम देखते आपको मगर एक इंसान। तो यहाँ पर काफिरों ने यहाँ के पर देखिए वहां के नूह अलैहि सलाम की कौम के जो सरदार थे वो कहते कि हम तो आप में ऐसी कोई बात नहीं थी, हम तो देखते हैं कि बस आप एक इंसान है हमारे जैसे, और ना हम देखते आपकी आपको की पैरवी करते, मगर उन लोगों की जो हकीर जलील है तुम्हें से जाहिर देखने में। मतलब देखिए हमेशा से ये रहा है कि हर पैगंबर को कि सबसे पहले ज्यादातर सबसे पहले फॉलोवर्स है ना उस दौर के गरीब तबके के जो कमजोर लोग हैं ना वो रहे। तो नूह अलैहि सलाम के जमाने में भी यही था कि तो वो लोग कहते हैं कि जो लोग आपकी पैरवी कर रहे हैं हम तो देखते हैं कि वो जलील हकीर है और देखने में, और नहीं हम देखते तुम्हारे लिए उन पर कोई फजल, और कहते हैं कि हम उस पर खुद आप पर कोई ऐसा फजल नहीं देखते बल्कि हम समझते हैं तुझको झूठा। देखिए ना जिस तरह नूह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी झूठा कहा गया था, नूह अलैहि सलाम को भी उस जमाने में देखिए झूठा कहा गया था, कहते हैं कि हम जो भी आप जो बातें कह रहे हैं ना सारे झूठे हैं, आप झूठे हैं कहकर काला कहा नूह अलैहि सलाम ने, या कौमी ऐ मेरी कौम क्या सोचा तुमने अगर हो तुम एक दलील पर से अपने रब की तरफ से और उसने अता की मुझको रहमत, या पे रहमत से मालात ये है कि नूह अलैहि सलाम को क्या हुई थी नबुवत मिली थी। नूह अलैहि सलाम कह रहे कि तुम देखते नहीं कि मुझे नबुवत मिलेगी मिली है मिन इंदी उसके अपने पा, अपने पा, ये तो ये छुपाई गई जो नहमत में वही, और जो आप नूह अलैहि सलाम के ऊपर जो वही आती जो वो होती तो वो क्या हो गया वो उनको छुपाई गई थी, जो सरदार थे उन लोगों से छुपा कौम के लोगों से छुपाई गई थी तुम पर, क्या तुम लाजिम करते हो तुम पर क्या तुम लाजिम करते हो तुम पर उसको, और तुम तो उसको नापसंद करने वाले हो। देखिए यहाँ पर इस आयत में ये बताया जा रहा है कि देखिए आप हर तुम पर एक देखिए तौहीद हर किसी के अंदर रख दी गई, तो अल्लाह नौले सलाम ने कह रही कि तुम्हारे अंदर तौहीद रख दी गई है तुम्हारी ये है, तो तुमसे जो नौले सलाम पर जो भी वही होती वो उनसे छुपाई गई है, तुम जबरन हिदायत पर नहीं ला तुम्हें जबरन हिदायत पर नहीं लाया जा सकता अपनी फितरत को, और कह रहे हैं कि तुम अपनी फितरत को समझो क्योंकि हर इंसान के फितरत के अंदर तौहीद को रख दिया गया है। और आगे नूह अलैहि सलाम ने कहा ऐ मेरी कौम नहीं मैं सवाल करता इस पर यानी तबलीग के काम के लिए किसी माल का, नहीं मेरा अजर मगर अल्लाह के जिम्मे है और नहीं हूं मैं दूर करने वाला, क्योंकि वो लोग क्या उन लोगों को जो ईमान है बेशक वो मुलाकात करने वाले अपने रब से, लेकिन वो देखते हैं देख मैं दे, लेकिन मैं देखता हूँ तुमको एक कौम हो जो जहालत बरतती है। नूह अलैहि सलाम कहते हैं कि देखिए मैं जो है ना जो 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 लोग है ना जो ईमान लाए यानी जो गरीब लोग हैं मैं उनको दूर अल्लाह उनको दूर नहीं करता, हो सकता है कि मुलाकात वो अपने रब से मुलाकात करने वाले, और कहते हैं कि तुम लोग ऐसी कौम हो यानी जो सरदार जो लोग इनकार करते हैं कि तुम लोग जहालत बरत रहे हो, और ये भी कहते हैं कि देखिए तबलीग के काम के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सभी पैगम्बर ने यही कहा कि वो उस पर जो वो अल्लाह का पैगाम पहुंचा रहे हैं उसके उसके बदले में वो उनसे कोई भी माल या पैसा नहीं मांग रहे हैं, और ऐ मेरी कौम कौन मदद करेगा मेरी अल्लाह से अगर मैंने दूर भेज दिया उनको, क्या फिर नहीं नसीहत पकड़ोगे अगर वो क्यों क्योंकि अगर मैंने ये लोग जो मेरे साथ जो ईमान है अगर इनको मैं दूर कर दूंगा तो मेरी मदद कौन करेगा, और ना मैं कहता तुमको तुमको कि मेरे पास है खजाने अल्लाह के, और ना मैं जानता हूँ गैब को, और ना मैं कहता कि मैं एक फरिश्ता हूँ, और ना मैं ये कहता उन लोगों को हकीर समझती है तुम्हारी निगाहें, ना देगा उनको अल्लाह कोई भलाई। देखिए अल्लाह कह रहे हैं कि मेरे पास कोई मैं ना कोई फरिश्ता हूँ ना मेरे पास खजाने, सिर्फ ये उनके पास क्या है कि सिर्फ अल्लाह की वही आती थी और अल्लाह खूब जानता है जो उनके नफ्सों में है, बेशक मैं तो अलबत्ता अगर अगर उनको दूर कर देंगे ऐसा करेंगे अलबत्ता मैं जालिमों में से होऊंगा। उन्होंने कहा ए नू किसके लोगों ने कहा नूह अलैहि सलाम के कौम के लोगों ने कहा ए नू तहकीक तूने झगड़ा किया हमसे, फिर कसरत से किया तूने झगड़ा, कहने लगे कि तुम हमारे साथ क्या बहजम बहजी झगड़ रहे हो क्या बात है, पस लिया हमारे पास साथ साथ उसके जो धमकी देता है हमको, क्योंकि नूह अलैहि सलाम आखिरत को से डराते अजाब से डराते थे, कहते हैं कि बहुत झगड़ा हो चुका बहुत हो चुका अब तुम जिस चीज से डराते हो ना तो वो हमारे पास लाओ।
अगर हो तुम सच्चों में से। काला कहा नूह अलैहि सलाम ने, बेशक लाएगा तुम्हारे पास उसको अल्लाह अगर वो चाहे, और नहीं तुम आजिज करने वाले और ना फायदा दे सकती तुमको मेरी खैर ख्वाही, और मैं चाहूँ कि मैं खैर ख्वाही करूँ तुम्हारी, या तुम मैं खैर ख्वाही करूँ तुम्हारी, अगर अगर है अल्लाह इरादा रखता के भटका दे तुमको। यहाँ पे नूह अलैहि सलाम कह रहे हैं कि अगर मैं चाहे तुम्हारी कितनी भी खैरख्वाही करूँ, कुछ भी करूँ, लेकिन अल्लाह ताला ने तुम्हें क्योंकि हिदायत नहीं दी है, तो मैं तुम्हें कुछ चीज से मैं तुम्हें नहीं फायदा पहुंचा सकता, क्योंकि वो इतनी कोशिश कर रहे थे फिर भी वो लोग ईमान नहीं रहे रमजान से, कि भटका दे तुमको रब है तुम्हारा और उसकी तरफ लौट कर जाना है। उन्हें बार बार ऐसा देखे ये रहे तुम्हारा रब, उसी की तरफ लौट के जाना है करके बताते, या वो कहते हैं इसने घर लिया इसको कि कह दीजिए। यहाँ पर मौजू फिर से आप असलम का जा रहा है, क्या वो कहते हैं कि क्या, या वो कहते हैं कि इसने घर लिया है इसको, अगर मैंने घर लिया है इसको तो मेरे जिम्मे, आप यहाँ पे अगर वो कहते कि अगर मैंने घर लिया है इस कुरान को अगर, तो मेरे जिम्मे है मेरा गुना, अगर मैं ऐसा गलत कर रहा हूँ तो ये मेरे जिम्मे है और मैं बरी जिम्मा उससे जो तुम करते हो। तुम अगर अगर मैं खुद गलत कर रहा हूँ तो मेरे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मुझ पर है, अगर तुम ऐसा करो, तुम अगर खुद गलत कर रहे हो तो मैं तुम्हारी इन सारी चीजों से बरी जिम्मा हूँ। और वही की गई नूह की तरफ, बेशक वो हारगिज़ ना ईमान लाएंगे तेरी, और यहाँ पे फिर नूह अलैहिस्सलाम की बात हो रही है, और वही की गई नूह अलैहिस्सलाम की, बेशक वो हरगिज़ ना ईमान लाएंगे तेरी कौम में से मगर जो तहकीक ईमान ला चुके। यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे जो लोग ईमान ला सके बस, अब और कोई ईमान लाने बस ना, गम कर उसके साथ साथ उसके जो वो करते हैं, और बना ले कश्ती को। यहाँ पर कश्ती को बनाने का हुक्म दिया जा रहा है। हमारी निगाहों के सामने और हमारी वही और वही के मतलब आप नूह अल्लाह ताला नूह अलैहि सलाम को अपनी सुपरविजन में, पूरी सुपरविजन में कश्ती बनाने के लिए कह रहे हैं हमारी वही के, और ना वही के मुताबिक और ना तो मुताबिक मुताबिक और जो वाला और ना मुताबिक हमारे वही के, और लोगों में लोगों के बारे में जिन्होंने जुल्म किया बेशक वो गर्क किए जाने वाले हैं। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो लोग जिन्होंने गर्क किए, जिन्होंने जुल्म किया वो सब क्या होंगे, वो चुटलाने वाले, वो सब गर्क हो जाने वाले, और बना रहा कश्ती, और जब कभी गुजरते उस पर कोई सरदारों में से उसकी कौम में से, तो वो मजाक उड़ाते उसका, वो नूह अलैहि सलाम का मजाक करके, ये देखो भाई ये क्या चीज बना रहा है, कश्ती बना रहा है करके उसका मजाक, तो कहता अगर तुम मजाक उड़ाओगे हमारा तो हम मजाक उड़ाएंगे तुम्हारा जैसा तुम मजाक उड़ाते हो। कब होगा ये? कयामत के दिन होगी ये होगा, या फिर जिस दिन वो कश्ती में सवार होंगे, बस अनकरीब तुम जान लोगे कि किस कि जिसके पास आएगा अजाब रुस्वा कर देगा उसको, और उतरेगा उस पर अजाब दायमी, यहाँ तक कि जब आ गया हमारा हुक्म, जब अल्लाह ताला कश्ती बन गई तब अल्लाह ताला का हुक्म आ गया, हमारा हुक्म और जोश मारा तन्नूर। तन्नूर देखिए वो स्टार्टिंग पॉइंट से जहां से जमीन से पानी पानी उबला था। नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर सिर्फ तूफान, सिर्फ आसमान से बारिश नहीं हुई थी, आसमान से बारिश, तेज तूफानी बारिश हो रही थी, और जमीन से बारिश होकर दोनों पानी के बीच में ये हो रहा था। तो तन्नूर स्टार्टिंग पॉइंट है। कहा हमने सवार कर लो इसमें हर चीज को जोड़ों में से। यहाँ पे अल्लाह ताला ने कहा कि हर चीज में से, यानी हर इंसानों के जो इंसान जो लोग ईमान लाए वो, और हर जानवरों के जोड़े जोड़े इसमें रख लो दो, और अपने अहलो आयाल को, मगर जिसके बारे में गुजर चुकी जिस पर बात, यानी जो लोग ईमान नहीं लाए जिस पर बात होती, तो और जो जिस पर गुजर चुकी है बात, और जो ईमान लाए और ना ईमान लाए उसके साथ मगर थोड़े। यहाँ पर बताया जाए कि नूह अलैहि सलाम के साथ बहुत ही कम लोग ईमान लाए थे, और कहा उसमें सवार हो जाओ, उसमें अल्लाह के साथ ही चलना है उसका और ठहरना उसका, बेशक रब मेरा अलबत्ता गफूर रहीम है और वो कश्ती चल रही थी साथ इसके एक मौज में पहाड़ की तरह, वो कश्ती बिल्कुल पहाड़ की तरह उस मौज में चल रही थी। और पुकारा नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को, और वो था किनारे में, वो किनारे पे था, यानी वो अपने वो वहां नूह अलैहिस्सलाम से भी किनारा कर चुका था और कश्ती में नहीं आया था किनारे में। उसने कहा ए मेरे बेटे सवार हो जा हमारे साथ, और ना हो साथ काफिरों के साथ ना होने के लिए कहा। उसने कहा अनकरीब मैं पना लूंगा एक पहाड़ की तरफ जो बचा ले मुझको पानी से। कहा नूह अलैहिस्सलाम ने नहीं कोई बचने वाला आज,
अल्लाह ने के अल्लाह के हुक्म से, मगर जिस पर वो खुद रहम करे। और हायल हो गई इन दोनों के दरमियान मौज, तो था वो गर्क होने वालों से। देखिए इससे ये पता चलती है कि किसी नबी का, किसी पैगंबर का बेटा होना कोई हमारे काम नहीं आए, किसी के काम नहीं आएगा। क्योंकि यहाँ पर नूह अलैहि सलाम के बेटे भी ईमान नहीं आए, ईमान नहीं लाए तो वो भी गर्क हो गए। और कहा, और कह दिया गया ए जमीन निगल जा अपना पानी, और ए आसमान थम जा, और खुश्क हो गया पानी। और फैसला कर दिया गया मामले में, और आ ठहरी जूड़ी पर, और कह दिया गया दूर हुई कौम जालिमों की। यहाँ पर देखिए वो कश्ती जहाँ का जहाँ पर आके रुकी, उसको जूड़ी पहाड़ कहते हैं, जूड़ी पहाड़ पर वहां पर वो कश्ती आके रुकी थी। और पुकारा नूह अलैहि सलाम ने अपने रब को, फिर कहा ए मेरे रब, बेशक मेरा बेटा मेरे घर वालों में से है, और बेशक तेरा वादा सच्चा है। तो नूह अलैहि सलाम अल्लाह ताला के कह रहे हैं, अल्लाह ताला मेरा बेटा तो मेरे घर वालों से था, अपने घर वालों को रखने के लिए सच है, और आप सबसे बेहतरीन फैसला करने वाले हैं, सब फैसला करने वालों में। फरमाया ए नूह, बेशक वो नहीं तेरे घर वालों में से, बेशक वो एक काम है नापाक। क्यों? क्योंकि उनका बेटा भी शिर्क ये करता था, तो नाकाम काम करता। पस ना तो सवाल कर मुझसे जिसने जिसका नहीं तेरे पास साथ कोई इल्म, बेशक मैं तुझको नसीहत करता हूँ कि तू हो जाए जाहिलों में से। नूह अलैहि सलाम को रोका गया कि आप अपने बेटे के बारे में कोई एक्सक्यूजेस मत दीजिए, वो क्योंकि शिर्क करता था, उन लोगों के साथ था, तो अगर आप ऐसी कोई उनसे मेरे तरफ से कोई बात करेंगे तो आप भी क्या होंगे, आप भी जाहिलों में से हो जाएंगे। अर्ज किया नूह ने ए मेरे रब, बेशक मैं तेरी पनाह चाहता हूँ। यहाँ पर नूह अलैहि सलाम को जब अल्लाह ताला ने कहा कि तुम ऐसा करोगे तो जाहिलों में तो आज हो जाओगे, तो नूह अलैहि सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला मैं आपकी पनाह चाहता हूँ। कि मैं सवाल करूं तुझसे जिसका नहीं मेरे पास इसको कोई इल्म, और अगर ना तू बख्शेगा मुझको और ना तू रहम करेगा मुझ पर, तो मैं हो जाऊंगा नुकसान उठाने वालों में से। अल्लाह नूह अलैहि सलाम कह रहे हैं, अल्लाह ताला मैं अगर तुम मैं अब आपसे अपने बेटे के तालुक से कोई बात नहीं करूंगा जिसका मुझे कोई इल्म नहीं, और अगर आप मुझे बख्शेंगे नहीं, रहम नहीं करेंगे, तो मैं क्या हो जाऊंगा, मैं भी नुकसान उठाने वालों में से हो जाऊंगा। पुकारा गया ए नूह, उतर जा सलामती के साथ हमारे तरफ से, और बरकतें हो तुझ पर और उन उम्मतों पर जो उसमें से तेरे साथ है, और जो कुछ जमातें अनकरीब हम फायदा देंगे उनको, फिर छूलेगी उनको हमारी तरफ से अजाब दर्दनाक। ये खबरों में से है गैब की, हम वही कर रहे हैं इनको आपकी तरफ, ना थे आप जानते इसको। यहाँ पर आप को कह रहे, ये सारी जो नूह अलैहि सलाम का वाकया था ये गैब की खबरों में से आपको अल्लाह ताला आप को ये सारी खबरें बयान कर रहे हैं। ये क्यों बयान कर रहे हैं, ताकि आप को तसल्ली देने के लिए ये सारी बातें बताई जा रही है। और न तेरी कौम इससे पहले ये, बस सब्र करो, बेशक अंजाम तकवा वालों के लिए। और तरफ और फिर यहाँ पर अब कौम आद की बात हो रही है, जहाँ पर हूद अलैहि सलाम भेजे गए। स्लाइड देखते हैं, हूद अलैहि सलाम कौम आद की तरफ भेजे गए, और उनका एरिया कौन सा था, एहकाफ के एरिया में। एहकाफ के देखिए यहाँ पर एहकाफ का ये जो है ना एरिया है, ये एहकाफ के एरिया में भेजे गए हूद अलैहि सलाम की। और ये जो कौम आद थी, ये बहुत कुव्वत वाले लोग थे, लंबे चौड़े थे, घर बनाने में माहिर थे, उनकी फौजें दूर तक फैली हुई थी, माल और औलाद में कसरत थी। इनका गुनाह क्या था, इनका मेन गुनाह था कि ये शिर्क अल्लाह के साथ शिर्क करते थे। फिर इन पर अजाब आया, इनका अजाब था काले बादल आए, अजाब के बादल थे, सख्त ठंडी तेज हवा शोर वाली इन पर आई थी। ठीक है, और तरफ आद के उनके भाई हूद को भेजा, कहा ऐ मेरी कौम इबादत करो, अल्लाह की नहीं तुम्हारे लिए कोई इला उसके उसके अलावा। देखिए यहाँ पर भी देखिए अल्लाह, यहाँ पर भी तौहीद की ही दावत दी जा रही है, तौहीद की दी जाए, कोई इला उसके अलावा नहीं तो मगर झूठ करने वाले हो, मतलब जो शिर्क करे किसी और के अलावा ना रहे, वो क्या है, वो झूठ गढ़ना है।
ऐ मेरी कौम, नहीं मैं सवाल करता तुमसे इस पर कोई इसी अजर का, नहीं मेरा अजर मगर उसके जिम्मे है जिसने पैदा किया मुझको, क्या फिर नहीं तुम अकल रखते। यहाँ पर भी देखिए सेम मैसेज, कोई अजर नहीं चाहिए, सिर्फ अजर किसे चाहिए, अल्लाह तो हमें भी चाहिए कि अगर हम दीन का कोई काम कर रहे हैं, कोई किसी के लिए अच्छा ही कर रहे हैं, तो उसका सिर्फ अजर का है, सिर्फ अल्लाह ताला से लगे, लोगों का इसका अजर की उम्मीद ना रखे। और ऐ मेरी कौम बख्शिश मांगो अपने रब की, फिर तौबा करो उसकी तरफ, भेजेगा आसमान से तुम पर, भेजेगा आसमान से तुम पर बहुत बरसने वाला, और ज्यादा देगा तुमको कुव्वत तरफ तुम्हारी कुव्वत। यहाँ पर बख्शिश क्या पे मगफरत अस्तगफार के फायदे बताते, अस्तगफार करेंगे तो बख्शिश होगी। तो हमें आप लसम भी दिन में 70 बार से ज्यादा अस्तगफार करते थे, चाहिए तो हमें भी चाहिए कि हम भी सुबह शाम अस्तगफार करें। तुम और कुव्वत तरफ तुम्हारी कुव्वत की, और ना तुम हो तुम फेरो मुजरिम, ना तुम मुंह फेरो मुजरिम बनकर। उन्होंने कहा किसकी, उन्होंने कौन की कौम ने, ए हूद नहीं तू लाया हमारे पास कोई वाजे और वाजे, और नहीं है हम छोड़ने वाले अपने इलाहों को तेरी बात है, और नहीं है हम तेरे लिए ईमान लाले वाले, नहीं हम कहते मगर कि मामला किया गया हमारे साथ बाज हमारे इलाहों को बुराई का। उस सलाम ने कहा, उसने कहा बेशक मैं गवाह बनाता हूँ अल्लाह को और तुम गवाह रहो, बेशक मैं बरी जिम्मा हूँ उसे जो तुम शरीक ठहराते हो सिवाय उसके, चाल चलो मेरे साथ जबकि फिर ना तुम मोहलत दो जाओगे। क्योंकि वो कहने लगे कि अब मैं बरी जिम्मा हूँ, मैंने तो तुम्हारा पैगाम तुम्हारे पर पहुंचा दिया, अब तुम जो चलना चलना है चलो, और ना मुझे मोहलत भी ना दो, बेशक मैंने तवक्कल किया अल्लाह पर जो मेरा रब है, और तुम्हारा जो नहीं कोई जानदार मगर वो पकड़ने वाला है उसकी पिशानी को, बेशक मेरा रब हर चीज मेरा रब सीधे रास्ते पर है। फिर अगर तुम मुंह फेर लो तो तहकीक मैंने पहुंचा दिया तुमको जो मैं भेजा गया हूँ साथ इसके तुम्हारी तरफ, और पीछे लाएगा मेरा रब एक कौम को तुम्हारे अलावा, और ना तुम नुकसान दे सकोगे उसको कुछ भी। ये करेंगे अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारे पीछे कोई और दूसरी कौम आ जाएगी कुछ भी, बेशक मेरा रब हर चीज पर कारसाज है, हर चीज पर निगेबान है। और जब आएगा फैसला फैसला हमारा, और जब आ गया फैसला हमारा, और निजात दी हमने हूद को और उन लोगों के, यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं जब अल्लाह ताला का फैसला आ गया, अल्लाह ताला के साथ तेजाब आ गया, निजात दी हमने हूद को और उन लोगों को जो ईमान लाए उसके साथ रहमत के हमारी तरफ से, और निजात दी हमने उनको अजाब से सख्त। और ये आज उन्होंने इनकार किया आयात का अपने रब की, और नाफरमानी की उसके रसूल की, और उन्होंने पैरवी की हुक्म की। हर जब्बार ने इनाद रखने वाले ने, हर किसी ने क्या किया, उन्होंने पैरवी किसकी की, अल्लाह ताला रसूल की पैरवी नहीं की, रसूल की नाफरमानी की, और वो पीछे लाए गए इसमें दुनिया के लानत और उन और दिन को कयामत के दिन को खबरदार, यकीनन आज ने इनकार किया अपने रब का, खबरदार दूरी है आज के लिए कौम हूद की। बता दिया गया कि इनके ऊपर भी लानत है, लानत लानत का इसका मतलब है अल्लाह ताला की रहमत से दूरी है, तो उनके ऊपर अल्लाह की तरफ से लानत आ गई, और वो लोग क्या होंगे, उन्होंने इनकार किया अपने रब का, तो उनके ऊपर भी दूरी है उनके लिए कहकर आ गया। अब नेक्स्ट देखिए कौम समूद का वाक्य आ रहा है, यहाँ पर इनका ये मैप है, हिजर ताबुक और मदीने के बीच में है, सालिया अलैहि सलाम कौमे समूद की तरफ सालिया अलैहि सलाम भेजे गए, उनका एरिया हिजर था ताबूक और मदीने के बीच। हिजर हिजर का मतलब मायने होता है यानी पथरीला इलाका, ये भी सेम वही तौहीद का पैगाम लेकर आया। कौम समूद पहाड़ों में घर तराशा करते थे, उनके मौजूदे क्या था, मौजूदा क्या था, सालिया अलैहि सलाम का मौजूदा क्या था, एक हामला पे प्रेगनेंट औरत उन पहाड़ से निकली थी, उनके गुनाह थे शिर्क नाफरमानी और नाफरमानी, और उन्होंने किया थे उस ऊंटनी के कोंचे काट दिए थे, फिर उन पर कैसा अजाब आया, हौलनाक चीख का अजाब आया, जलजला घरों में औंधे मुंह गिरे पड़े थे। अब हम आयात देखते हैं, और तरफ समूद के उनके भाई सालेह अलैहि सलाम को भेजा, उन्होंने कहा ऐ मेरी कौम इबादत, कोई किसने कहा सालेह अलैहि सलाम, ऐ मेरी कौम इबादत करो अल्लाह की, नहीं तुम्हारे लिए कोई इला उसके सिवा,
उसने पैदा किया तुमको जमीन से और आबाद किया तुमको उसमें, और बख्शीश मांगो मांगो उससे, फिर तौबा करो उसकी तरफ, बेशक मैं मेरा रब करीब है, जवाब जवाब देने वाला करीब है, जवाब देने वाला है। तो उन्होंने कहा, ऐ साले तहकीक तूने हमारे दर तू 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 था हमारे दरमियान होनहार। वो कहने लगे, तुम तो इतने होनहार थे, तुम्हें ये क्या हो गया, क्यों ऐसी अजीब अजीब बातें कर रहे हो होनहार से पहले? क्या तू रोकता है हमको कि हम इबादत करें जिसकी इबादत करते थे हमारे बाप दादा? देखिए सेम वही चीज जो पहले के आज के लोग भी कह रहे हैं, पहले भी वही कहा करते थे, आज हम भी वही फॉलो करें। हम कहते हैं कि यार हमारे बाप दादा ऐसे चलती है रस्में, हमारे बाप दादा ऐसे ही करते थे कि हम ये सारी चीजें छोड़ दें। और बेशक हम अलबत्ता शक में है कि तू बुलाता है हमको उसकी तरफ, बेचैन करने वाले हैं। वो कह रहे हैं कि तुम जो बातें कह रहे हैं ये हमें कोई समझ में नहीं, इससे हमें इससे बेचैनी हो रही है। उसने कहा साले अलैहि सलाम ने, ऐ मेरी कौम क्या देखा तुमने, अगर मैं हूँ ऊपर एक वाज़े दलील के अपने रब के तरफ से, तो उसने अता की मुझको अपने पास से रहमत, रहमत जो नबूवत में अता की, तो कौन मदद करेगा मेरी अल्लाह से अगर मैंने नाफरमानी की तो नहीं तुम ज्यादा दे सकते मुझको सिवाय नुकसान के। वो कहने लगे कि अगर मैं तो इसको अगर मैंने ऐसी कोई गलत काम किया, तुम्हारी नाफरमानी की, तो अल्लाह के हिसाब से मुझे कौन बचाएगा? और तुम क्या कर सकते हो, ज्यादा से क्या कर सकते हो? ज्यादा अजाब नहीं दे सकते अल्लाह के सिवा, अल्लाह जिससे बढ़ के, तो मुझे अजाब नहीं दे सकते। और उन्होंने कहा, ऐ मेरी कौम ये ऊंटनी है अल्लाह की, जब वो लोग नहीं मान रहे थे और मुआजजे की तलब कर रहे थे और कहा कि ये पहाड़, जब समुद ने कहा, समुद कौम समुद ने कहा कि एक पहाड़ के अंदर से एक प्रेग्नेंट ऊंटी को निकाल के तो मुआजजे के तौर पर अल्लाह के हुक्म से वहां से ऊंटी निकली, तो ये हुक्म हुआ, ऐ मेरी कौम ये है ऊंटनी अल्लाह की तुम्हारे लिए एक निशानी, पर छोड़ दो इसको, खाती फिरती रहे जमीन में अल्लाह की, और तुम छूना उसको साथ बुराई के तो पकड़ लेगा तुमको अजाब करीबी। तो उन्होंने काट डाला उसको, और उसने कहा तो उन्होंने काट डाला उसको। तो उन लोगों ने क्या किया, अल्लाह ताला का उद्देश्य, जब मौजिजा के तौर पर ऊँटनी आई तो उसमें उन लोगों के लिए आजमाइश थी, तो उन्हें कहा, और ये कहा गया था कि उस ऊँटनी को किसी भी बुरी नीयत से, किसी भी चीजें से, उसको तकलीफ देने से नहीं छीना। तो उन लोगों ने क्या किया, वो लोग क्या क्या करे, वो लोग ऊँट के कौनसे काट दिए। तो साले सलाम ने कहा, उसने कहा, फायदा उठाओ अपने घरों में 3 दिन, ये एक वादा है, नहीं झूठ हुआ हो सकता। अजाब के लिए बताया गया कि 3 दिन पर तुम पर 3 दिन में, तुम्हारे 3 दिन के बाद तुम पर अजाब आने वाला है। फिर जब आ गया हुक्म हमारा, निजात भी हमने साले सलाम को और उन लोगों को जो ईमान लाए थे साथ उसके साथ, रहमत की अपनी तरफ से और अजाब से उस दिन के, बेशक तेरा रब वो कुव्वत वाला है, जबरदस्त है। मतलब उनके ऊपर जो लोग थे ईमान नहीं ईमान लाए थे, उन सबको बचा लिया गया था और पकड़ लिया उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया, एक चीख ने तो हो गए अपने घरों में औंधे मुंह गिरने वाले, गोया के नहीं वो बसे थे उसमें। देखिए कैसा अजाब आया, इस तरह से अजाब आया कि ऐसा लग रहा था कि जैसा कि इससे पहले वो मतलब कोई बचा ही नहीं था। खबरदार, बेशक समूद ने कुफ्र किया अपने रब से, खबरदार दूरी है समूद के लिए, अलबत्ता जो समूद के लिए तो उनके ऊपर भी अजाब है। अल्लाह से तो बता दिया गया कि वो लोगों ने कुफ्र किया इसकी वजह से उन पर अजाब है, और दूरी है समूद के लिए, मतलब उनके ऊपर भी लानत भेजी गई। और फिर यहाँ पर देखिए दूसरा वाक्य शुरू हो रहा है, इब्राहिम अलैहि सलाम का बात हो रही है, इब्राहिम अलैहि सलाम और लूत अलैहि सलाम की। यहाँ पर स्लाइड देखते हैं, इब्राहिम अलैहि सलाम का क्या बताया जा रहा है, देखिए इब्राहिम अलैहि सलाम, देखिए इब्राहिम अलैहि सलाम के भतीजे लूत अलैहि सलाम थे। लूत अलैहि सलाम जब इब्राहिम अलैहि सलाम हिजरत करके इराक से निकले थे तो उनके साथ लूत अलैहि सलाम थे, तो उनके लूत अलैहि सलाम को सद्दूम के इलाके में भेजा गया था। देखिए यहाँ पर सद्दूम का इलाका है, और उनका उनकी कौम के गुनाह क्या थे, एक तो शिर्क, दूसरा होमोसेक्सुअलिटी और खुलेआम बुराई करना, नंगे नाच एक्सेट्रा, और रास्तों में काफिलों को लूटते थे, और उनका रजा क्या हुआ, पत्थरों की बारिश आई, पूरी बस्ती को पलटा दिया। और अलबत्ता थे कि आए हमारे भेजे हुए इब्राहिम अलैहि सलाम के बाद, भेजे हुए से मुराद कौन है यहाँ पर, फरिश्ते हैं खुशखबरी के साथ। उन्होंने कहा सलाम, कहा सलाम,
ना तेरे मगर ले आए एक बछड़ा तला हुआ। जैसे कि इब्राहिम अलैहि सलाम ने देखा कि उनके घर मेहमान है, वो जल्दी से फौरी गए और एक बछड़ा को भून कर लाए। ऐसे ही पता चलता है कि मेहमान की हमें किस तरह से इज्जत करनी चाहिए। फिर जब देखा उन्होंने उनके हाथ हाथों को नहीं पहुंचते उनकी तरफ, अनजान हुआ उनसे और छुपाया उनसे खौफ को। तो जैसा कि देखा कि जब इब्राहिम अलैहि सलाम देखे देखा कि वो जो मेहमान आए वो खाना नहीं खा रहे, तो उनको थोड़ा डर होने लगा। क्योंकि उस जमाने में ये था कि अगर कोई मेहमान आपका खाना नहीं खा रहा है मतलब वो आपका दुश्मन है। तो उनको थोड़ा डर हुआ, क्या बात है कहते, और वो लेकिन अपना खौफ छुपा रहे थे। तो फिर वो फरिश्तों ने कहा, उन्होंने कहा ना तू डर, बेशक हम भेजे गए हैं तरफ कौम के लूत अलैहि सलाम की। और उसकी बीवी खड़ी थी तो हंस दी और बशारत दी, हमने उसको इसहाक अलैहि सलाम की और उनके पीछे इसहाक अलैहि सलाम की और इसहाक के बाद याकूब अलैहि सलाम की। तो उन्हें फरिश्ते आकर तो इब्राहिम अलैहि सलाम को और हजरत सारा को खुशखबरी दे, तो खुशखबरी दी और बोली तो उनकी बीवी को कौन, सारा कहने लगी बोली हाय अफसोस मुझ पर, क्या मैं जन्म दूंगी, क्या मैं जन्म जन्मू और मैं आजिज, मैं जन्मूंगी, मैं आजिज बुढ़िया और ये मेरा शौहर बूढ़ा है, बेशक ये अलबत्ता एक चीज है अजीब। वो कहने लगी कि इस उम्र में हमें कैसे, जब मैं तो बांझ हूँ और मेरा शौहर भी अच्छी बुढ़ापे की उम्र को पहुंच गया, तो हमें कैसे औलाद हो सकती है। कहते उन्होंने कहा बेशक ये अलबत्ता, उन्होंने कहा क्या तू ताजुब करती है, अल्लाह के हुक्म की, अल्लाह की रहमतें और उसकी बरकतें तुझ पर है और तेरे घर वालों पर, बेशक वो तारीफ वाला है, बुजुर्गी वाला है। वो कहने लगी कि तू अल्लाह की रहमत पर कैसे कैसे, अल्लाह तला तो बहुत तेरे घर पर अल्लाह की बहुत रहमतें हैं बरकतें, कर कहा। फिर जब चला गया इब्राहिम अलैहिस्सलाम से खौफ, जब खौफ चला गया, जब सारी बात खुल गई और आ गई उनके पास खुशखबरी, वो झगड़ा करने लगे कौम के लूत अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में। बेशक इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत हिल वाले थे, उनके दिल में बहुत हिल, बहुत नरम दिल वाले थे और बहुत आहे भरने वाले थे, रुजू करने वाले थे। ए इब्राहिम, फरिश्तों ने कहा ए इब्राहिम आज इस बार तो इससे, बेशक वो यकीनन आ चुका है तेरे रब का फैसला और बेशक वो आने वाला है अजाब, ना फेरे जाने वाला है, और जब आएगा हमारे आ जाएंगे हमारे भेजे हुए लूत अलैहिस्सलाम के पास गमीन, आ गए हमारे भेजे हुए लूत अलैहिस्सलाम के पास, गमगीन है उनकी वजह और तंग हुआ उनकी वजह से दिल में तंगी क्यों हुई, क्योंकि उन्हें पता था कि अब जैसे ही उनको पता चला गया कि यहाँ पर, क्योंकि फरिश्ते खूबसूरत मर्दों की शक्ल में आए थे, तो उनकी कौम का उनको पता था कि वो लोग आएंगे गलत इरादे से, कहकर उनका दिल तंग होने लगा। और कहा ये दिन है सख्त, वो कहने लगे ये दिन मेरे लिए बहुत सख्त है। और आई उनके पास उसकी कौम दौड़ती हुई उसकी तरफ और इससे पीछे पीछे थे वो अमल करते बुरे, होमोसेक्सुअलिटी जैसे बुरे काम करते थे। तो वो जैसे ही पता चला कि इब्राहिम अलैहि सलाम के पास कोई खूबसूरत मेहमान आए मर्द आए हैं, तो वो लोग दौड़ते हुए यहाँ पर आए। तब लूत अलैहि सलाम ने लूत अलैहि सलाम के पास मेहमान आए तो वो आए, उसने कहा ए मेरी कौम ये है मेरी बेटियां, वो ज्यादा पाकीजा है तुम्हारे लिए, पस डरो अल्लाह से और ना तुम रिस्वा करो मुझसे मेरे मेहमानों के बारे में। कहने लगे कि औरतें जो मेरी बेटियां, तुम उनके साथ जो करना है जो ये रिश्ते बांधो निकाह करो, तुम ये जो मेरे मेहमानों के बारे में से के सामने मुझे रिस्वा ना करो, इनको छोड़ दो। कहकर कहने लगे क्या नहीं है तुमसे कोई शख्स समझदार, उन्होंने कहा अलबत्ता तहकीक तू जानता है, नहीं हमारे लिए तेरी बेटियां कोई में कोई हक, और बेशक तू अलबत्ता तू जानता है हम जो चाहते हैं। वो कहने लगे कि हमें बेटियों में तुम्हारे कोई इंटरेस्ट नहीं है और तुझे पता है कि हम किसको चाहते हैं, क्योंकि बोलो। और उसने फिर लूत अलैहि सलाम ने कहा अगर बेशक मेरे लिए साथ तुम्हारे कुव्वत होती या मैं पनाह ले सकता शहर की तरफ शदीद, उन्होंने कहा ए लूत बेशक हम भेजे हुए हैं तेरे रब की तरफ से। जब वो डरने लगे तो फरिश्तों ने खुद कहा कि हम भेजे हुए तेरे रब की तरफ पहुंचे, हरगिज़ ना पहुंचेगा तेरे तरफ पर, बस ले चल अपने घर वालों को एक हिस्से में रात के और ना पलट कर देख तुम में से कोई है मगर तेरी बीवी, बेशक वो पहुंचने वाली है उसको जो पहुंचा इनको, बेशक इनके वादे का वक्त सुबह है। तो फरिश्ते कहने लगे कि आप कोई डरे नहीं कि कुछ ना करे, हम जो है उनके ऊपर
پر عذاب لے کر آئے، آپ راتیں رات اپنے لوگوں کو جو ایمان والے ان کو لے کر نکل گئے، پھر کہا کہ تمہاری بیوی، کیونکہ ان کی بیوی ان کے خواب میں سے وہ خواب میں سے ہی تھی، تو ان کی خیرخواہ تھی، ان کی خیرخواہی میں تھی، تو اور ان کو کہا تھا کہ پیچھے پلٹ کر نہ دیکھنا، لیکن عذاب ان کی بیوی پر بھی آپ دیکھیں۔ ہم آج ہم نے دو چیزیں دیکھی کہ کس طرح سے یہاں پر دیکھیے لوط علیہ السلام کے بارے میں، لوط علیہ السلام کی بیوی کا، لوط علیہ السلام کا، ان کا لوط علیہ السلام کے ہسبینڈ انہوں کوئی کام نہیں آیا اس پر بھی، اور ان کے پاس صبح سے پہلے عذاب آ جائے، بے شک ان کے وعدے کا وقت صبح ہے، کیا نہیں ہے صبح قریب، کیونکہ لیکن صبح بہت قریب، عذاب بہت جلدی آ جائے گا، تو جب آ جائے گا حکم میرا کر دیا، حکم میرا ہمارا تو کر دیا ہم نے اس کے اوپر والے حصے کو نچلا حصہ، اور برسایا ہم نے اس پر پتھر پکی ہوئی مٹی کے تہ پتہ نشان زدہ تیرے رب کے یہاں، اور جو وہ ظالموں میں سے کچھ اور نہیں وہ جو اور نہیں وہ ظالموں سے کچھ دور، کہا کہ یہ دیکھو یہ ان کے اوپر بھی عذاب آیا، ان کی بستی کو پورا آندا پلٹا دیا گیا، ان پر پتھروں کی بارش ہوئی تو ان کے اوپر بھی عذاب آیا، اور نہیں وہ ظالموں سے اور بھی یہ اور تیرا رب جو اور ظالم سے کوئی دور، ظالموں سے کوئی دور نہیں، ظالموں کی پکڑ کبھی بھی کر سکتا ہے۔ تو الحمدللہ یہاں پر ہمارا جس کا آدھا حصہ کمپلیٹ ہوا ہے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کو ہمارے لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ قرآنِ نبض حياتي، قرآنِ طهر ذاتي، قرآنِ عصمة أمري، قرآنِ طوق نجاتي، قرآنِ نبض حياتي، قرآنِ طهر ذاتي، قرآنِ عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي، آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.